अनन्य शिव भक्त जिसने शिव मंत्र की दीक्षा ले रखी हो वो किसी भी शिवलिंग के प्रसाद को ग्रहण कर सकता है। पर जिसने शिव मंत्र की दीक्षा ली, किंतु जिसने शिव मंत्र की दीक्षा नहीं ली है, शिवलिंग पर चंड का अधिकार है। जिसने शिव मंत्र की दीक्षा नहीं ली, उन्हें लिंग पर जो वस्तु चढ़ गई है उसको ग्रहण नहीं करना चाहिए। वस्त्र, वस्तु, पदार्थ, उसको ग्रहण नहीं करना। शंकर जी ने अपने चंड नाम के गण को अधिकार दिया है कि इसके ऊपर जो भी वस्तु चढ़ेगी वो तुम्हारे लिए हो जाएगी, उस पर मेरा अधिकार नहीं है। और जिसने चढ़ाया उसको उस लिंग के प्रसाद को ग्रहण नहीं करना।